نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، وقل رب زدني علما. الحمد لله، آپ کے یہ پہلے سمسٹر کا تجوید حفظ جو سبجیکٹ ہے، اس کا یہ لیکچر نمبر 2 ہے. پہلے لیکچر میں الحمد للہ ہم نے اللہ کے فضل توفیق اور اس کی مہربانی سے تجوید کا معنی، اس کا مکمل ایک تعارف جس کے اندر ہم نے اس کا معنی اور اس کی اصطلاح میں کیا تعریف ہے، اس کو پڑھنے کا کیا مقصد ہے، اس کی ہماری زندگی میں کیا اہمیت اور ضرورت ہے، اور ہماری شریعہ ہمارے دین میں اس کو سیکھنے کا کیا حکم ہے، ہم نے اس چیز کو جانا. ٹھیک ہے، تو اب تجوید کے جو آگے موضوعات ہیں، ہاں، اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی جانا کہ تجوید کی جو غلطیاں ہیں جن کو تجوید کی ٹرم میں، اس کی اصطلاح میں لحن کہتے ہیں، اور وہ دو اقسام اس کی ہوا کرتی ہیں، اور وہ کیسی کیسی ہوتی ہیں، ہم نے ان کا جائزہ لیا الحمدللہ کی توفیق سے. ٹھیک ہے، آج ایک نیکسٹ ٹاپک ہے باقاعدہ، اور ہمارے جو فرسٹ یعنی کہ پہلے لیکچر کے بعد اب جو نیکسٹ آج کا اور اگلے 6 یعنی کہ 7 to 8 لیکچرز جو ہیں ہمارے، اب ان مخارج الحروف کے نام سے ہم ان میں حروف پڑھیں گے، سارے حروف تہجی، حروف الحجا، ان ناموں سے ان حروف کو جانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کا نام ہے الف سے لے کر یا تک. ٹھیک ہے، تو یہ 29 لیٹرز ہیں جن کے آرٹیکولیشن پوائنٹس یعنی کہ ان کے نکلنے کی جگہیں، ان کو ہم انشاءاللہ سمجھیں گے. ہر ہر جو مخرج ہے اس کو سمجھیں گے، اور اس میں سے نکلنے والا ہر ہر حرف جو ہے اس کو سمجھ کے اور اس کی پریکٹس کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں انشاءاللہ اس کی پریکٹس کا طریقہ آپ کو بتاؤں گا، اور اپنے طور پر آپ اس کی انشاءاللہ مشق کرتے رہیے گا، اور وہی سب کچھ امپلیمنٹ کریں گے ہم، اجرا کریں گے اس کا قرآن کے اندر. یعنی کہ کوئی بھی ایک حرف ہے ہم اس کو، اس کی صحیح ادائیگی سیکھیں گے مخارج الحروف میں، اور اسی صحیح ادائیگی کا آپ کو قرآن کی قرآت، قرآن کی تلاوت میں خیال لحاظ پاس رکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو ٹاپک ہے ہمارا مخارج الحروف، یہ ہم شروع کر رہے ہیں. مخارج، یہ لفظ مخرج کی جمع ہے، اس کا پلورل ہے. مخرج یہ لفظ نکلا ہے خراجہ یا خروج، نکلنا، خ ر جیم یہ اس کا مادہ ہے، اس کے روٹ لیٹرز ہیں، جس کا معنی ہوتا ہے نکلنا. تو مخرج کہتے ہیں نکلنے کی جگہ، جس طرح سجدہ ہے سجد یسجد، سجدہ کرنا، جھکنا، گرنا، تو مسجد سجدہ کرنے کی جگہ، اسی طرح مخرج نکلنے کی جگہ. حروف حرف کی جمع ہے، اور حرف لیٹر، الف با تا سا، ٹھیک ہے، یہ تمام جو ہیں یہ حروف ہیں. ان حروف کے مخارج، ان حروف کے نکلنے کی جگہ. نکلنے کی جگہ کا معنی یہ ہے، دیکھیں ہمارے جو لیٹرز ہیں ان کے اندر کیا کیا چیزیں استعمال ہوتی ہیں، یعنی کیا کیا کہاں کہاں سے نکلیں گے، کیا کیا چیز کیا کہاں کہاں کس کس سے لگے گی. مثال ہے، ہم اس کے اندر ہونٹوں کا استعمال ہے، اس کے اندر زبان کا استعمال ہے، زبان کے درمیان کا، زبان کی نوک کا، زبان کی جڑ کا، ٹھیک ہے، زبان کے کناروں کا،
और ऊपर के तालू का, दांतों का, कौन से दांतों का, दांतों की जड़ों का, दांतों के किनारों का, दाढ़ों का, ठीक है, और इसी तरह हलक का और नाक का। तो ये जो है हमने देखना है कौन सा हर्फ कहाँ से निकल रहा है, वो क्या कहते हैं, आया हलक से निकल रहा है, ये दोनों होंठों के मिलाने से निकल रहा है, ये होंठों के गोल करने से निकल रहा है। तो हमने ये चीजें इसके अंदर सीखेंगे मखारिजुल हुरूफ में। तो लिखते हैं कुर्रा की इस्तलाह में, कुर्रा जो के माहिर हैं तजवीद के फन के, तजवीद व किराआत के जो माहिर होते हैं उनके लिए इस इस्तलाह में, इस मैदान में लफ्ज कुर्रा का इस्तेमाल किया जाता, कारी की जमा कुर्रा। इसके अलावा हमारी शरिया में जो कारी का लफ्ज है वो इस्तेमाल किया जाता है कुरान सुन्ना के आलिम के लिए, जिसके पास कुरान का और सुन्ना का इल्म हो उसके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सही बुखारी में हदीस है कि मुनाफिकीन आए और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कारी हजरात मांगे कि आप हमें कारी दीजिए, कुर्रे किराम दीजिए जो हमें कुरान और सुन्ना सिखाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको 70 सहाबाए कराम जो कारी थे, कुरान और सुन्ना का इल्म रखने वाले थे, उनको भेजा। वो उन्होंने मुनाफिकीन ने धोखे से उनको शहीद कर दिया। तो ये इस हदीस मुबारक जो मैंने बयान की है, हाफिज इब्ने हजर अस्करानी रहिमहुल्ला जो के शारह हैं सही बुखारी के, और उनकी किताब है शरह फतहुल बारी जो कि बहुत मारूफ और मकबूल है उलमा और अवाम में, हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह इस हदीस की शरह में बयान करते हैं कारी की डेफिनेशन को, और उन्होंने कहा यह हदीस मुबारक इस बात पर दलालत करती है कि कारी उसको कहा जाता है जो कुरान और सुन्ना का इल्म रखता हो और उसको सिखाने वाला हो, ठीक है। लेकिन तजवीद के मैदान में अमूमन जो कारी है वो तजवीद और किराआत जो 17 है, 10 सुगरा और कुबरा है, इनके उलूम का माहिर हो तो उसके लिए ये लफ्ज आमतौर पर इस मैदान में इस्तेमाल होता है। तो कुर्रा की इस्तलाह में यानी कि उनकी जुबान में उनके यहाँ जो हर्फ के निकलने की जगह है उसको मखरज कहा जाता है। फिर इसी फन और इसी मैदान के बहुत बड़े इमाम अल्लामा जिजरी रहिमहुल्ला जिनकी किताब मुकद्दिमतुल जिजरिया है जो कि मदारिस में तलबा को तजवीद के हवाले से ये इनकी ये किताब पढ़ाई जाती है, तो वो इसके बहुत बड़े मुहक्किक और बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं। उनके कौल के मुताबिक जो मखारिज हैं वो टोटल 17 है। सो देर आर 17 आर्टिकुलेशन पॉइंट्स, ठीक है, 17 मखारिज हैं, और इन 17 मखारिज से जो निकलने वाले हरूफ हैं वो 29 है, 29 जो तरतीब और इंशाल्लाह हम बयान करेंगे। अच्छा, बाज के नज़दीक जो है ये हरूफ टोटल 28 है, 28, 29 नहीं है, और ऐसा इख्तलाफ क्यों उनके यहाँ पाया जाता है, बाज ने हमजा और अलिफ, अक्सर ने हमजा और अलिफ को अलग अलग बयान किया है, यानी अलिफ अलग बयान किया है और हमजा अलग बयान किया है, इस तरह से ये 29 है, और अगर आप इनको एक ही कंसिडर करेंगे तो ये 28 है यानी कि 28 लेटर्स हैं, ठीक है जी। आगे चलें तो हमारा है पहला मखरज जोफे फम। जोफ कहते हैं दरमियान को, पेट को, खाली हिस्से को, ठीक है, जो दरमियान का हो, और फम कहते हैं मुंह को। तो ये पहला मखरज ये नाम है जोफे फम जिसका माना है मुंह, मुंह और हलक, इनका दरमियानी जो खाली हिस्सा है, खाली हिस्सा है, इसके लिए ये लफ्ज उन्होंने ये टर्म इस्तेमाल की है जोफे फम। ये एक मखरज है, ये एक निकलने की जगह है, यहाँ से क्या क्या अदा होता है इसको अच्छी तरीके से समझिए। यहाँ से हरूफ मद्दा अदा होते हैं। अब तो हमने हरूफ पढ़े थे अलिफ से लेकर या तक, उसके अंदर तो हरूफ मद्दा नहीं है, ये हरूफ मद्दा क्या है? अच्छा, हरूफ मद्दा
ये तीन होते हैं, ठीक है, तीन हरूफ मद्दा हैं, कौन कौन से, उनको अलिफ मद्दा कहते हैं। अलिफ अलग चीज है और अलिफ मद्दा अलग चीज है, ठीक है, वाव अलग चीज है, वाव मद्दा अलग चीज है, या और या मद्दा, इन दोनों में फर्क है। तो ये इसको अच्छी तरीके से समझें कि अलिफ मद्दा, अब अलिफ मद्दा क्या है, वाव मद्दा क्या है, या मद्दा क्या है, और ये बहुत जानना इम्पोर्टेंट है क्योंकि आगे एक टॉपिक आएगा मद्दा का बयान, ठीक है, मद का बयान, जिसके अंदर आपको बताया जाएगा कि हरूफ को हम इतना लंबा करते हैं, मद करते हैं, खींचते हैं, तो आया उसके क्या उसूल और दवाबित हैं, उनको हम आगे पढ़ेंगे जाके। तो उसकी आप समझ लें, हरूफ मद्दा बेस है, फाउंडेशन है। अगर आपको ये बेसिक चीज कंसेप्चुअली तौर पर नहीं अगर समझ में आएगी तो उसको समझना मुश्किल हो जाएगा। और इसको समझना इस वजह से भी इंतहाई लाजिम जरूरी है कि इसको समझे बगैर अगर आप इसकी मकदार यानी कि इसका लंबा करना और छोटा करना उसका ख्याल नहीं रखेंगे तो जो मीनिंग है, मानी मफाहीम है कलिमात के, वो तब्दील हो जाते हैं इसकी वजह से, ठीक है। जैसा कि मैं पढ़ता हूँ कुरान में, वजअल बैनहुमा, अल्लाह तबारक व तआला एक है, अकेला है, वाहिद है, उसने उन दोनों के दरमियान बनाया, क्या बनाया वो अलग बहस है, वजअला एक वाहिद का सीगा है, वजअला और उसने बनाया, या वखलका और उस एक ने तखलीक किया। लेकिन अगर वही जअला लाम को मैं थोड़ा सा लंबा कर दूंगा तो इसका माना हो जाएगा वजअला बैनहुमा या वखलका बैनहुमा, तो उस एक ने नहीं बनाया बल्कि उन दो ने बनाया। तो मैंने उस लाम जबर ला को जाला में, लाम जबर ला को थोड़ा सा देखिए लंबा किया तो मीनिंग चेंज हो गया, जो सिंगुलर था, जो अकेला था, वो तस्निया हो गया, यानी वो एक जो थे वो दो बन गए। तो इस वजह से ये जो हरूफ को लंबा करना है और हरूफ को छोटा करना है, ये बहुत बारीक और नाजुक सेंसिटिव केस है क्योंकि इसकी वजह से मानी और मफाहीम में तब्दीली आ जाती है। अच्छा जी, हरूफ मद्दा क्या है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। हम पहले अलिफ मद्दा पढ़ेंगे, अलिफ साकिन जिससे पहले जबर हो उसको अलिफ मद्दा कहते हैं। अलिफ साकिन से मुराद क्या है, अलिफ साकिन से मुराद ऐसा अलिफ है जिसके ऊपर कुछ भी नहीं है, ना जबर है, ना जेर है, ना पेश है, ना तनवीन है, तनवीन कहते हैं दो जबर दो जेर दो पेश, ना खड़ी जबर ना खड़ी जेर उल्टा पेश, ठीक है, कुछ भी नहीं है। यहाँ तक के अलामत सुकून, ये जो छोटी सी दाल होती है जिसको हम जज़म भी बोलते हैं, तो ये अलामत सुकून भी नहीं है, ऐसा ऐसे को हम अलिफ बोलते हैं, ठीक है, अलिफ साकिन बोलते हैं या अलिफ बोलते हैं। तो इस अलिफ साकिन से पहले जबर हो, इस अलिफ साकिन से पहले जबर हो तो इसको अलिफ मद्दा कहते हैं। और ये साउंड कैसे करेगा, आ, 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 ये अलिफ मद्दा की साउंड है, कौल ब ब त स ज ह ख द ज र, ये तमाम जो मैंने हरूफ पढ़े हैं इन तमाम के ऊपर मैंने जबर लगा दी और आगे अलिफ, यानी कि अलिफ से पहले जबर आ जाए तो उसको अलिफ मद्दा कहते हैं, यानी उसको खींच कर ऐसे लंबा पढ़ना है। अब मेरा सवाल ये है, इसको अच्छे तरीके से समझिए कि कितना लंबा करना है, ये इस मकदार का तायुन आप कैसे करेंगे, कोई ज्यादा लंबा कर सकता है, कोई थोड़ा कर सकता है, फर्क हो सकता है, इसके तायुन का एक तरीकेकार है। देखिए, आपकी मुट्ठी है, आपकी फिस्ट है और वो बंद है, ठीक है, आप उसको खोलिए और दोबारा बंद कीजिए, उसको खोलिए और दोबारा बंद कीजिए, ये बहुत तेजी के साथ भी ना हो और बहुत आहिस्ता भी ना हो, बल्कि एक नॉर्मल अंदाज हो, मुट्ठी बंद है, खोलें बंद करें, खोलें बंद करें, ठीक है। इस खोलने और बंद करने में जितना वक्त लगता है, एक अलिफ की मकदार इतनी ही हुआ करती है। मैं कहता हूं अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचना है, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूं, अलिफ मद्दा को, वाव मद्दा को, या मद्दा को लंबा करना है जी, कितना लंबा करना है, मैं कह रहा हूं एक अलिफ के बराबर लंबा कर रहे हैं।
आप पूछें अले एक अलिफ के बराबर का क्या मतलब है। एक अलिफ के बराबर का मतलब ये है कि एक बंद मुट्ठी को खोलकर दोबारा बंद करने में जितना वक्त लगता है, इसका माना है एक अलिफ के बराबर की मकदार। ठीक है, इसको इंशाल्लाह हम तफसील से आगे मद में भी पढ़ेंगे। तो आज आप सिर्फ इतना ही समझिए कि हरूफ मद्दा क्या होते हैं और बस इनके निकलने की जगह क्या है। बाकी तफसील के साथ इसको मजीद जो है हम आगे पढ़ेंगे। तो आज की अगर बात याद होगी और ये रिपीट होगी तो आपको ज्यादा अच्छी समझ में आ जाएगी इंशाल्लाह। तो अलिफ मद्दा है आ, हम अलिफ साकिन से पहले जबर हो, और फिर वाव मद्दा क्या है, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए। अब वाव साकिन के अंदर और अलिफ साकिन में एक फर्क ये है कि वाओ के ऊपर हमेशा अलामत सुकून होगी, इसके ऊपर जज़्म होगी। ठीक है, अगर इसके ऊपर आप जज़्म को पाएं और उससे पिछले हर्फ पे आप ये पेश या दम्मा इसको पा लें तो समझ जाइए कि ये वाओ वाओ मद्दा है। और वाओ मद्दा का मखरज जोफे फम है, वो मुंह और हलक के खाली हिस्से से निकलता है। ठीक है, और इससे पीछे जो भी हर्फ होगा उसको फिर लंबा करके पढ़ेंगे। जू इन यकूलू बूरो सू इन। ठीक है, तो लंबा लंबा करके पढ़ेंगे वाव मद्दा। इसी तरह यह मद्दा है, यह मद्दा क्या है, यह साकिन से पहले जेर हो और उसकी साउंड कैसे होगी, तीला तीला। फिर कुरान में ऐसे कलिमात भी हैं जिसके अंदर ये अलिफ मद्दा वाव मद्दा और यह मद्दा तीनों के तीनों एक ही कलिमा में पाए जाते हैं, जैसे कि उतीना उतीना नूहीहा नूहीहा। तो अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा तीनों पाए जाते हैं। ठीक है, अरबी में जो साउंड है वो कौन कौन सी होती है समझिए। आ ऊ ई आ ऊ ई, या इसके अलावा एक साउंड होती है औ ऐ औ ऐ, जैसे खौफिन बैतिन। हम उर्दू में बोलते हैं बैतुल्ला, लेकिन अरबी में जब इसको प्रोनाउंस करेंगे तो कैसे करेंगे, बैतुल्ला बै बा जबर या बै। वो नहीं अभी आज का टॉपिक, लेकिन आपको बता रहा हूं कि अरबी के अंदर ये साउंड्स होती हैं आ ऊ ई औ ऐ। अरबी के अंदर ये साउंड नहीं होती ओ और ए, ओ और ए नहीं होती है, हमारी उर्दू जुबान में होती है। जैसे हम ओ खौफ, ओ की साउंड है खौफ खौफ खुदा, जबकि कुरान में भी खौफ का लफ्ज आया है लेकिन उसके अंदर हमने खौफ को खौफ नहीं पढ़ना। जैसे कि अल्लज़ी अत्अमहुम मिन जुइन व आमनहुम मिन खौफ व आमनहुम मिन खौफ। अब खौफ नहीं पढ़ेंगे उसको, व आमनहुम मिन खौफ खौफ नहीं है बल्कि खौफ। ठीक है, इसी तरह रब हाज़ल बैत, बैत नहीं बल्कि बैत, लईलाफी कुरैश होगा कुरैश नहीं होगा। तो ओ और ए की साउंड नहीं है अरबी में, आ ऊ ई और औ और ऐ। ठीक है जी, तो ये थे जी जोफे फम, पहला मखरज जिससे निकलने वाले हरूफ मद्दा हैं अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा, और इन हरूफ को हरूफ जोफिया और हरूफ हवाइया भी कहते हैं। ठीक है, क्योंकि ये जोफ मुंह के खाली हिस्से से निकलते हैं, इस मुनासबत से इनका ये नाम रखा गया है। तो क्योंकि आप लोग एज ए स्टूडेंट इस सब्जेक्ट को बकायदा तौर पर पढ़ रहे हैं सीख रहे हैं, तो आपके लिए लाजिम है कि आप जो है इन तजवीद की जो टर्म्स हैं इस्तलाह हैं इनको भी याद रखें। ये आपको जो क्विज हैं इम्तहानात हैं उनके अंदर इनके हवाले से सवाल किए जाएंगे, तो वहां पर आपके ये काम आएंगे इंशाल्लाह। आगे है दूसरा तीसरा और चौथा मखरज, ये हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और इन तीनों का जो ताल्लुक है वो हमारे हलक से है, हमारे हलक से है, और इनसे निकलने वाले कुल सिक्स लेटर्स हैं, और इन सिक्स लेटर्स को हरूफ हलकिया कहते हैं, क्योंकि ये छः के छः हरूफ आपके हलक से निकलते हैं। और आपको इन छः हरूफ को भी याद करना होगा तरतीब वार, बेहतरीन है कि अगर आप इनको तरतीब वार इनको याद कीजिए, क्योंकि आगे एक टॉपिक आएगा गुन्ना का बयान,
उसके अंदर गुन्ना के नून साकिन से मुतालिक, गुन्ना के जब हम अहकाम पढ़ेंगे तो एक हुक्म के हवा एक हुक्म में हमें ये 6 हरूफ याद होंगे तो हम उसका उसको इम्प्लीमेंट कर सकेंगे कुरान के अंदर और उसका लिहाज रख सकेंगे उस हुक्म का। तो मखा इनका नाम क्या है? अक्सा हलक, वस्त हलक और अदना हलक। अक्सा हलक क्या है और इससे निकलने वाले हरूफ कौन से हैं? अक्सा हलक है आपके ये जो गला है, हलक है, तो वो हिस्सा हलक का जो सीने के करीब है, यानी ये जो आपकी कॉलर बोन है ये दरमियान में आके जहां पर मिलती है तो ये आखिरी हिस्सा है हलक का और ये सीने के करीब होता है। तो इससे ये 2 हरूफ निकलते हैं, हमजा और हा। हमजा और हा निकलते हैं। तो हमजा जो है ये लिखने में ऐसे आता है और ये 4 हर्फी है, यानी कि हा, मीम, जा और हा। तो इन 4 हरूफ को मिलाकर हम इसका नाम बोलते हैं हमजा। हमजा और इसकी साउंड कैसे होती है? अ ई उ, अ ई उ। हमजा जबर अ, हमजा जे ई, हमजा पेश उ, अ ई उ। और अगर मैं इसको लंबा करके पढ़ूंगा तो कैसे? अ ई उ, अ ई उ। और अगर मैं इसको साकिन कर दूं इस हर्फ को और इससे पहले कोई लेटर लगा दूं जैसे कि बा, बा जबर हमजा ब, बा जबर हमजा ब, बा जेर हमजा बी, बा पेश हमजा बु। ये एक कायदे की तख्ती हुआ करती है साकिन की, जिसके अंदर हरूफ को साकिन करके उनसे पहले कोई ना कोई हर्फ लगाया जाता है और उससे फिर उसकी प्रैक्टिस होती है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा, वो तख्ती का जो लेसन है कुरानी कायदे का, ताकि आप उस पूरी अलिफ से लेकर या तक तमाम के तमाम जो हरूफ हैं उनकी प्रैक्टिस उस तख्ती के जरिए आप कर लीजिए इंशाल्लाह। तो दूसरा हर्फ है हा, हा अलिफ हा। जो पहला लेसन होता है कुरानी कायदे में, नूरानी कायदे में पहली तख्ती पहला लेसन, उसके अंदर आप अगर देखें तो अलिफ बा ता सा जीम हा ये सारे लेटर्स के साथ ऊपर एक छोटा सा बा के साथ लिखा होगा बा अलिफ, ता के साथ लिखा होगा ऊपर ता अलिफ, और सा के साथ सा अलिफ, और जीम के साथ जीम या मीम। तो उन्होंने वो हरूफ को उन लेटर्स को खोल खोल के लिखा हुआ। क्या लिखा? खोल खोल के लिखा हुआ, यानी कि ये जो एक लेटर है ये इन इन लेटर्स के मिलाप से, इन इन लेटर्स के मिलाप से बना है। तो हा जो है ये 2 लेटर्स से मिला है, हा और अलिफ, हा अलिफ हा हा। इस वजह से हम कहते हैं कि ये जो हा है ये 2 हर्फी है। क्या है? 2 हर्फी, क्योंकि ये हा और अलिफ यानी इन 2 हरूफ से मिलकर बना है। तो कैसे पढ़ेंगे इसको? हा ही वो, हा ही वो। और इसी तरह से पहले भी अगर आप बा लगा दें और इसको साकिन कर दें तो बा जबर हमजा बह, बा जेर हमजा बी, और बा पेश हमजा बो। इसी तरह दूसरा मखरज है आइन और हा, वस्त हलक, हलक का दरमियान, यहाँ से आइन और हा निकलते हैं। आइन 3 हर्फी है, आइन या नून, आइन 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 ऐसे अदा होता है, आ आई रू। अच्छा, बाज के लिए शायद ये मुश्किल भी हो, कोई भी हर्फ है और हम अपनी आम जुबान में तो जाहिर सी बात है हम उर्दू में उन तलफ़ुज़ और अदा का ख्याल नहीं रखते, जैसे कि आइन है। अब आइन से ऐनक, अब ऐनक बोलते हैं, आइनक कोई नहीं बोलता, कैसे कहते हैं हम ऐनक। इसी तरह आइन से अगर कोई और लफ्ज़ जेन में आ रहा हो वो भी तो मेरे जेन में नहीं, मिसाल के चले ऐनक ही है। अब ऐनक को जो है हम हमजा से पढ़ रहे होते हैं, अलिफ से पढ़ रहे होते हैं, आइन से नहीं पढ़ रहे होते। इस वजह से बहुत सी जो जो बहुत से ऐसे लेटर्स हैं जो उर्दू में अपनी असल पर सही तलफ़ुज़ के साथ अदा नहीं हो रहे होते,
اور ہمیں عربی پڑھتے ہوئے قرآن کی تجوید پڑھتے ہوئے ان حروف میں ہی بس مشکل پیش آتی ہے، تو ان میں سے ایک حرف عین ہے۔ اچھا اب یہ کیسے بہتر ہوگا؟ دیکھیے اردو یا پنجابی یا کوئی بھی آپ کی مدر ٹنگ ہے، وہ آپ نے کیسے سیکھ لی؟ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب آپ ماں کے پیٹ سے نکلے ہیں اللہ کے حکم سے، تو زبان لے کر تو نہیں نکلے، وہ زبان سن سن کر سیکھتا ہے۔ زبان سن سن کر ایک بچہ بولنا شروع کرتا ہے، جیسے کوئی بچہ اگر کوئی بیڈ ورڈ یا فاؤل لینگویج اگر گھر میں استعمال کر لے، تو ہم کہتے نہیں کہ اس بچے نے یہ کہاں سے سن لیا، مطلب سماعت سے ہے۔ انسان کی زبان پر الفاظ اسی وقت آئیں گے جب وہ کہیں سے کچھ سنے گا۔ اگر جیسے کہ ہم میں سے کوئی اگر UK چلا جائے تو اور ایک US چلا جائے، تو دونوں کو وہاں جا کر سن سن کے زبان آ جائے گی اور لب و لہجہ مختلف ہوگا۔ UK بیسڈ جو ہوگا وہ US کے لہجے سے انگلش نہیں بولے گا، اور جو US بیسڈ ہوگا وہ UK کے لہجے سے انگلش نہیں بولے گا۔ پہلی بات، انہوں نے زبان جا کر سن سن کے سیکھ لی، سنا تو بولا نا ایک، اور پھر جس لہجے کو سنا اسی لہجے کو اپنایا اور اسی لہجے سے پھر وہ بولتے ہیں۔ تو عین کو عربی زبان میں ادائیگی کے لیے کیا کیا جائے گا؟ سنا جائے گا۔ آپ اساتذہ کو اور قرآن کرام کی تلاوتوں کو جب بغور سنیں گے تو سن سن کے یہ آپ کی زبان کا حصہ بن جائے گا انشاءاللہ۔ تو انما یستجیب الذین یسمعون، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو سنتے ہیں وہی قبول کرتے ہیں، یعنی وہی اثر لیتے ہیں۔ تو جتنی آپ کی قوت السماعت بہتر ہوگی اور وقت کے ساتھ اس استعمال کے ساتھ بہتر ہوتی چلی جائے گی، تو جتنا جتنا آپ توجہ اور اہتمام کے ساتھ رب تعالیٰ کے کلام کو سنیں گے تو وہ آپ کی انشاءاللہ آپ کی وجود کا حصہ بنتا چلا جائے گا۔ تو عین جو ہے ظاہری سی بات ہے تھوڑی مشکل تو ہوگی، لیکن سن سن کے اور پریکٹس کرنے کی کوشش کر کر کے آپ کی یہ زبان پر چڑھ جائے گا۔ تو یہ نکلتا ہے یہ حلق کے درمیان سے، تو حلق کے درمیان میں آپ انگلی رکھیں اور وہاں سے عین تھوڑا اس کے اندر زور لگا کے تکلف کے ساتھ اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں تو یہ نکلے گا۔ اسی طرح ہا ہے، تو ہم بھی یہ ہا جو ہے اپنی زبان میں ہا کی طرح پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اب ہا سے کوئی حلوہ نہیں بولے گا بلکہ حلوہ ہی بولتے ہیں، جی کیا بنا ہے؟ جی آج گاجر کا حلوہ بنا ہے، گاجر کا حلوہ کوئی نہیں کہے گا۔ اب حلو جو ہے چینی کو کہتے ہیں، میٹھی چیز کو کہتے ہیں عربی کے اندر۔ تو ہا جو ہے الحمدو، دیکھیے قرآن کا آغاز کس سے ہو رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب تعالیٰ کی اتنی بہترین صفت اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے بعد اس کا ہر سورہ کے شروع میں اس کو پڑھتے ہیں، الرحمن الرحیم۔ تو یہ اچھا، اس کے بعد ہے ادنا حلق، حلق کا وہ حصہ جو منہ کے قریب ہے، یہاں سے غائن اور خا، غائن بھی تین حرفی ہے اور خا دو حرفی ہے، یہ دونوں حروف موٹے میں ہم بات کر رہے ہیں حلق سے نکلنے والے حروف کی، حروف حلقیہ کی۔ ہم نے پڑھا کہ حلق کے تین حصے ہوتے ہیں، حلق کا ایک وہ حصہ جو سینے کے قریب ہے اس کو نام دیا جاتا ہے اقصی حلق، اقصی ویسے بھی دوری کو کہتے ہیں، جو جگہ یا مکان دور ہو اس کے لیے بھی یہ لفظ اقصی استعمال ہوتا ہے۔ تو اقصی حلق وہ حصہ جو زبان کی جڑ سے اصل سے دور ہے اور سینے کے قریب ہے، یہاں سے نکلنے والے دو حروف ہیں حمزہ اور ہا۔ اس کے بعد ہے وسط حلق، حلق کا درمیان، وسط درمیان کو کہتے ہیں عمومی طور پر۔ تو درمیان حلق، حلق کے درمیان سے نکلنے والے دو حروف ہیں عین اور حا۔ اس کے بعد ہے ادنا، ادنا دنو سے نکلا ہے جس کا معنی قریب ہوتا ہے، اور اسی طرح جو چیز نیچے ہوتی ہے اس کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، اور بالمقابل اعلیٰ کے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو ہمارے جو یہ لفظ ہے دنیا، دنیا بھی اسی سے ہی ہے دونوں سے۔ تو حلق کا جو شروع کا حصہ ہے، جو جڑ ہے، جو منہ کے قریب ہوتا ہے، ادنا ہے نا، ادنا ادنا دونوں سے یاد کریں قریب، تو جو منہ کے قریب ہوگا، اور منہ سے دور جو ہوگا وہ اقصی ہوگا۔
जब मुंह से दूर है तो फिर किसके करीब होगा? सीना। तो तीन हिस्से हैं, एक सीना के करीब, एक दरमियान और एक मुंह के करीब। जो मुंह के करीब है वो अदना हल्क है, और इससे निकलने वाले दो हरूफ हैं गाइन और खा। ये दो हरूफ जो हैं ये मोटे हरूफ हैं, इनके अंदर खम होता है जुबान का, गाइन और खा, गाइन और खा। तो ये छह हरूफ हैं, हमजा आइन हा और गाइन खा, इनको हरूफ हल्किया कहते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में जब मैं वो नूरानी कुरानी कायदे की वो एक तख्ती है साकिन वाली, उसको शेयर करूंगा, और उसको सामने रखते हुए हम इंशाल्लाह फिर इन हरूफ की बाकायदे तौर पर प्रैक्टिस कर लेंगे, और फिर नेक्स्ट क्लास में जो हमारा आगे थ्योरेटिकल पार्ट है उसको देखेंगे, जिसके अंदर हम जुबान का तذکرہ करेंगे। ठीक है, जुबान, जुबान की जड़ से निकलने वाले हरूफ और जुबान के दरमियान से निकलने वाले हरूफ ये पढ़ेंगे, और हम दांतों का कुछ तारुफ पढ़ेंगे कि तजवीद के फन में दांतों का क्या तारुफ है, इनके यहाँ 32 में से कितने दांत हैं, उनकी कितनी दाढ़ें हैं, और उसी की वजह से फिर आगे जुबान को मजीद तकसीम किया गया है, जिसकी वजह से अच्छा अब ये जो जुबान को इतने हिस्सों में तकसीम किया, दाढ़ों को, दांतों को किया, और इनको इन नामों के साथ मौसूम किया गया, इसको अक्सा हलक कहा गया, उसको फलां कहा गया, ये सारी चीजें ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है ताकि जो कवायद हैं उनको समझने में आसानी हो इंशाल्लाह। ठीक है, अच्छा अब हम कुरान पढ़ेंगे। हमने लास्ट टाइम जो है ये दो सूरतें पढ़ी थी, सूरतुल फलक और सूरतुल नास, आई गेस ये हमने पढ़ा था। आज हम इंशाल्लाह ये सूरतुल इखलास से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. هر آية کے آخر میں दाल आ रहा है, और दाल पर वक्फ होने की वजह से इसको साकिन पढ़ना है, और इसके अंदर एक सिफ्त पाई जाती है दाल के अंदर, और वो है कलकला। क्या है? कलकला। अब कौन कौन से हरूफ हैं जिसके अंदर ये सिफ्त पाई जाती है? वो पांच हरूफ हैं, कौफ, तो, बा, जीम, दाल। ठीक है, कुतुबु, जद्दिन, ये फाइव लेटर्स हैं। इनके ये जब भी सुकून होगा इनके ऊपर, अब सुकून दो सूरतों में हो सकता है, या तो इनके ऊपर ये अलामत सुकून होगा जज़्म, या फिर दूसरा केस ये कि इनके ऊपर वक्फ हो रखा होगा। वक्फ नहीं करेंगे तो हम इसको पढ़ेंगे अहदुन, वक्फ की वजह से इसको क्या कर दिया? साकिन कर दिया, तो हमने पढ़ दिया अहद। तो आपको इसको ऐसे नहीं पढ़ना अहद समद, ऐसे नहीं, अहद समद, इनके ऊपर कलकला करेंगे। ठीक है, और एक और चीज हमारे यहाँ अक्सर गलती ये की जाती है कि ये जो मीम साकिन है इसके ऊपर आपने ज्यादा ठहरना नहीं है, इसको ऐसे नहीं पढ़ेंगे लम यलिद वलम यूलद, इतना ऐसे नहीं पढ़ेंगे। अगर आपने ऐसा किया तो ये फिर गुन्ना हो जाएगा, इसको गुन्ना कहते हैं तजवीद में, तो आपको ये नहीं करना, आपको पढ़ना है लम यलिद वलम यूलद। ठीक है, फिर इसी तरह या पेशवा यू। अच्छा, इससे पहले कि आप लोग अगर स्क्रीन जो मैंने शेयर की है अगर आप इसको देख के ये पढ़ रहे हैं, तो ये जो मुसहफ है ये उस्मानी मुसहफ है, और इसके अंदर जो हमारे यहाँ आमतौर पर मसाहिफ हैं कुरान के जो रखे हुए हैं हमारे घरों में, वो हम उर्दू दानों के लिए हैं, हम अजमी लोगों के लिए हैं, और उसके अंदर उन्होंने हमें कई चीज़ों के अंदर हेल्प आउट किया हुआ है, जबकि उस्मानी मुसहफ में ऐसा नहीं है। अब जो हमारे पास मुसाहिफ हैं उसके अंदर इस वाव के ऊपर अलामत सुकून है। ठीक है, तो इन्हीं जो हमारे घर में अजमी लोगों के लिए जो मुसाहिफ कुरानी रखे हुए हैं उनको सामने रखते हुए मैं तजवीद पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, अभी हमने वाव मद्दा पढ़ा था, तो ये वाव साकिन से पहले पेश है, उसके अंदर आप अभी कुरान में जाके देखेंगे तो आपको वाव के ऊपर ये अलामत सुकून मिलेगी, तो ये वाव साकिन। अब वाव साकिन से पहले पेश है, तो ये वाव कौन सा है? ये वाव मद्दा है, और वाव मद्दा का मखरज क्या है?
जो फिफम है, ठीक है। अच्छा, और इसके अलावा ये जो हा पेश हु लिखा है, ये हा उल्टा पेश है, हा उल्टा पेश हु, इसको भी एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। एक अलिफ से मुराद क्या है, अब आपको मालूम होना चाहिए। एक अलिफ से मुराद ये है कि बंद मुट्ठी को खोल के दोबारा बंद कर लेना एक बिल्कुल नेचुरल नॉर्मल अंदाज से, इसको एक अलिफ की मकदार कहते हैं। ये जो जो बातें मैं बता रहा हूँ ये शुरू शुरू में बताऊंगा, आगे आगे मैं पूछना शुरू कर दूंगा, इस वजह से आप लोग जरा मेंटली तौर पे अटेंटिव रहिएगा, ठीक है जी। अब आप लोग शुरू कीजिए सूरतुल इखलास, इंशाल्लाह आप लोग सुनाएंगे। कोई वॉलंटियरली सुनाना चाहेगा तो वो हैंड रेस कर देगा, वरना मैं फिर इंशाल्लाह नाम लेता रहूंगा और फिर आप आते जाइएगा और सुनाते रहिएगा। तो हमारी भाइयों के साथ भी, बहनें जो हैं वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट करें, और आप लोगों ने बिल्कुल झिझक वगैरह शर्म नहीं करनी, इंशाल्लाह आप लोग सुनाएंगे, मैं सुनूंगा, कुछ तस्हीह की गुंजाइश होगी तो वो करेंगे और इससे बेहतरी आएगी जी। मोमिना आप पढ़िएगा, आप शुरू कीजिए, औधु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह का नाम लेके शुरू कीजिए जी सर, सर सूरह इख़लास जी। जो सूरह अभी अभी आपने इख़लास, पढ़ी। सूरह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। माशाअल्लाह, बारक अल्लाह फी, जजाक अल्लाह खैर जी। आफिफा शरीफ आप पढ़िए। जी आप पढ़ेंगी, अगर किसी का कोई इशू है तो वो मुझे मैसेज भी कर सकता है, टेक्स्ट कर सकता है चैट में आके, ताकि मेरे इलम में आ जाए जी। मुबशरा जबीन आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله فيك، بارك الله। जो लाम है एक हर्फ, जो कि इंशाल्लाह हम मखारिजुल हुरूफ में आगे पढ़ेंगे, लाम हमेशा बारीक होता है, ठीक है। ल ली लू, ये इसके इसका साउंड है, ल ली लू। अगर मैं इसको साकिन करूं और इससे पहले जबर लगाऊं हमजा लेके, तो हमजा जबर लाम एल इल उल, एल इल उल, ऐसे बारीक होगा, हमेशा बारीक होता है। तो यकुल लहू, अगर मैं इसको मोटा पढ़ूंगा तो इसको ऐसे पढ़ा जाएगा, वलम यकुल लहू, यकुल लहू, इसका बारीक पढ़ना है। मोटा लाम सिर्फ अल्लाह का होता है, अल्लाहुम्मा अल्लाह का लाम, और वो भी सिर्फ इस केस में होता है जब अल्लाह के लाम से पहले जबर या पेश आ जाए, जबर या पेश आ जाए, सिर्फ इसी केस के अंदर अल्लाह का कलाम मोटा होता है। जैसे कि रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह, तो इसमें अल्लाह के कलाम से पेश पहले पेश आई है तो अल्लाह का कलाम मोटा हो गया। इसी तरह ये हमने पढ़ा कुन हुवल्लाहु, तो अल्लाह के कलाम से पहले जबर आ गई है तो इस वजह से इस अल्लाह के कलाम को मोटा पड़ा। इसके अलावा सारे नाम बारीक होते हैं। अब अल्लाह के कलाम से पहले जेर आ जाएगी तो बारीक होगा, अऊज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाहि, बस सारे लाम बारीक हैं सिवाय अल्लाह के लाम के जिससे पहले जबर या पेश आ जाए, ठीक है। बारक अल्लाहु फीक जी। रजा और रासिक आदिल भाई आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله، بارك الله فيك جي. رابي شهزاد آپ پڑھیے رابی شہزاد، ہاں
चलें आप पढ़ें, रजिया राजिक आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. ठीक है, बारक अल्लाह। मैं पढ़ता हूँ, आप मेरे पीछे पढ़िएगा। अहद जी पढ़िए। أحد أحد अहद, أحد दाल के ऊपर ना थोड़ी सी आवाज हिलेगी। अद इद उद, अगर मैं उर्दू में पढ़ूं तो ऐसे पढ़ूंगा अद इद उद, अरबी के अंदर इसका इसकी साउंड ऐसे होगी अद इद उद। अहद जी। أحد अब बेहतर है, बस जिस तरीके से आपने दाल की अदायगी अब की है अहद, बिल्कुल यही अदायगी आपने इसके अंदर लेकर आनी है। असमद, यही अदायगी आपने इसमें लानी है। الصمد. बिल्कुल, لم يلد ولم يولد और फिर इसी तरह कुफुअन अहद। ठीक है, माशाल्लाह बारक अल्लाह जी। सबा रहमान आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله بارك الله فيك। अच्छा अब आप आ जाए सबीहा नवाज, आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله بارك الله। अल्लाह के नाम के ऊपर शद भी है, इसको पकड़ के छोड़ेंगे। हुवल्लाहु, कुल हुवल्लाहु जी। قل هو الله बेहतरीन, अब पूरी आया पढ़ दीजिए। कुल हुवल्लाहु अहद, قل هو الله أحد، अल्लाहु समद। الله الصمد، साद को थोड़ा मोटा, अल्लाहु समद। الله الصمد. ठीक है, माशाल्लाह बारक अल्लाह जी। सालिहा सईद आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ठीक, ما شاء الله بارك الله فيك بارك الله فيك جی। سمن آپ پڑھیے گا, سمن سا کے ساتھ ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ठीक है, माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक। ठीक है, आगे हैं समिया शबीर मुगल, आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله بارك الله। लास्ट आए दोबारा पढ़िए, और वाव दो जबर वन में ना ठहरिएगा ना, इजहार करके यानी कि नून को जाहिर करके आगे निकल जाए। कुफुवन अहद, ठीक है। वलम यकुल लहू, ये आखिरी आयत पढ़ दीजिए। ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله, ये ठीक था बारक अल्लाह। आगे हैं ताहिरा, ताहिरा बीबी आप पढ़िए। जी
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. लास्ट आया, दोबारा देखिए इनको, इसको पढ़िएगा और कुछ इसको देखें। वलम यकुल लहू, लाम को बारीक रखें, वलम यकुल लहू एक चीज, दूसरा यह है कि कुफुवन कुफुवन अहद, वल दो जबर वन में ज्यादा ठहरना नहीं है आगे, क्योंकि अगर हम ठहर जाएंगे ना थोड़ा तो गुन्ना हो जाएगा यहाँ पे, वो है नहीं। जी जी पढ़िए, वलम यकुल लहू। वलम याहू कुफुवन अहद, ठीक है, माशाल्लाह, वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बारकल्ला जी। उमर सईद आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله بارك الله فيك। عشان نيكس سورة هي سورة المسد، سورة اللهب، سورة تبت، ये तमाम नाम हैं इस सूरह के। ठीक है, तो इसको एक दफा पढ़ लेते हैं। بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل مسد। आप लोग ये जो सूरह है, सूरह लहब, सूरत النصر और सूरत الكافرون, इन तीनों का आप लोगों ने तैयार करके आइएगा। मैंने जो कुर्रे किराम आप लोगों को रेकमेंड किए हैं, आप लोग उन्हीं की तलावत सुन के कोशिश करें, उसको बेशक बार बार लूप पे लगा लें, इस वेबसाइट से कर लें, या फिर यूट्यूब पे अगर शेख सिद्दीकुल मंशावी, उनका अगर आप नाम लिखें और साथ लिखें विद स्टूडेंट या कुछ भी ऐसा करके, उनकी एक तिलावत है जिसके अंदर वो पढ़ते हैं और उनके बाद रिपीट करता है एक बच्चा बिल्कुल उसी लहजे में। असल में वो बच्चा नहीं है बल्कि वॉइस चेंजर से और मिक्सर से शेख की आवाज को ही बिल्कुल बच्चे जैसी आवाज की हुई है। तो अगर बच्चों को भी वो वाली तिलावत सुनाएं तो बच्चे जो है ना अक्सर अट्रैक्ट होते हैं अपनी हम उम्र या बच्चों या कुछ बड़े जो अपने से उम्र के होते हैं उनकी आवाजों को सुन के, ना कि बड़े बड़े कारियों को, उनको भी होते हैं लेकिन बच्चे ज्यादातर किसी बच्चे को पढ़ते हुए देखे ना तो वो बहुत वो होते हैं। तो उसके अंदर शेख सिद्दीकुल मंशावी जो हैं उनकी तिलावत यानी कि इन सूरतों को पढ़ते हैं, कुल या अय्युहल काफिरून वो पढ़ेंगे, उसके पीछे वो बच्चे वाली जो आवाज़ है वो आएगी, फिर ला अबुदु मा तअबुदून है, फिर वो आवाज़ आएगी, और फिर इसी तिलावत को अगर आप लूप पे भी लगा दें यानी कि बार बार फिर वो रिपीट होती रहेगी, तो जितनी ये कुरान की तिलावत आपकी समाज से टकराएगी इंशाल्लाह आप में मजीद बेहतरी आएगी। और फिर हमने अपने उस्ताद से ही सुना, कल ही हमारे उस्ताद बता रहे थे कि आप जिस कारी को सुनते हैं उस कारी के तलफ्फुज़ अदा के जो असरात हैं वो भी आप में आना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो कुर्रा किराम है ये एक सनद की हैसियत रखते हैं, एक स्टैंडर्ड की हैसियत रखते हैं, किसी भी कलिमा को अदायगी के लिए इनकी अदायगी को सामने रखा जाता है बतौर दलील कि देखिए इस कलिमा को अदा ऐसे करना है। क्यों?
क्योंकि इन शुयूख ने इन कलिमात को इस अंदाज से अदा किया, क्योंकि हमारे पास रिकॉर्डेड तो उन्हीं शुयूख का है जो बड़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बारकअल्लाह। तो ये सूरह लहब है, सूरह अन्नस्र और सूरतुल काफिरून। तो आप लोग इनकी इंशाल्लाह प्रैक्टिस करके आइएगा, तो नेक्स्ट क्लास में आप लोग ये तो सूरतें सुनाएंगे, और अल्लाह ताला ने वक्त में इतनी बरकत रखी और हमारे पास इजाज़त हुई, तो आगे हम इंशाल्लाह सूरतुल कौसर और सूरतुल मामून को भी फिर पढ़ेंगे अपने थ्योरेटिकल पार्ट के साथ। ठीक है, किसी का कोई सवाल हो तो वो सवाल रख सकते हैं। जी जी ममना, आपका क्या सवाल है? सर, जैसे आपने बताया ना कि अरबी में जो साउंड्स होती हैं, तो इसी तरह थोड़ा सा जरा ऊंचा बोलिएगा। सर, जैसे आपने बताया ना कि अरबी में जो साउंड्स होती हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना कि जो ई की साउंड को ना ए से बदलते हैं, वो पढ़ रहे कुरान को ठीक होते हैं, लेकिन उनकी जो ये वाली साउंड होती है वो ठीक नहीं होती, तो क्या ये भी गलती में आता है? हाँ जी हाँ जी, ये नहीं है ना, ये अरबी नहीं है, इसमें तजवीद नाम है कुरान को मुकम्मल अरबियत के साथ पढ़ने का। तजवीद जो फन मुतारिफ करवाया गया है ना, वो इसीलिए करवाया गया है कि इस अरबी जुबान को इसके लबो लहजे के साथ पढ़ा जाए। अगर आपको याद हो, हमने फर्स्ट लेक्चर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ी थी, जिसके अंदर अल्लाह के रसूल ने फरमाया इकराउल कुरान, कुरान को पढ़ें। अब अल्लाह का हुक्म है, रसूलुल्लाह का हुक्म है, हम उस हुक्म की तामील करते हो, कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन आपने एक चीज की कैद लगाई है, आपकी कंडीशन ये है जो आपने दी है, आपने कहा बिलहूनिल अरब व अस्वातिहा, अरब की आवाज, अरब के लबो लहजे उसमें पढ़ना है। हमने अपने उस्ताद से पूछा कि इस हदीस का मतलब क्या है, उन्होंने कहा ये जो आवाज और लबो लहजा है, इससे मुराद ये है कि तजवीद के साथ पढ़ा जाए, क्योंकि दीगर अहादीस और कुरानी आयत जो है वरतिल कुरान तरतील, उससे यही मफहूम समझ में आता है। तो ये जो साउंड्स हैं, बहरहाल इनका ख्याल रखना होता है। हाँ, किसी के पास इलम नहीं है या उसने सीखा नहीं है, वो एक अलग बात है, तो उसको सिर्फ तवज्जो दिलाई जाए कि वो इस तरफ आए और इनको सीखने की कोशिश करे। बारकल्ला। जी उमैर भाई। ये पूछना था कि जो शेख मिशारी अल्फासे हैं उनको भी सुना जा सकता है इसके बिल्कुल लिए? सुना जा सकता है, बिल्कुल सुना जा सकता है, अच्छी आवाजों वाले माशाल्लाह है, तो बहुत शुयूख और बहुत कुराए कराम है। आप तो अब मेरे से फलां का पूछें, फलां का पूछें, फलां का पूछें, तो मैं यही जवाब दूंगा कि आप लोग सुन सकते हैं, लेकिन बतौर तालिब इल्म ना, एक मुबतदी जो स्टूडेंट है, इब्तदाई तालिब इल्म तजवीद का, जिसने अब तलफुज अदा सीखना है, आप लोग यहाँ पर लबो लहजा या किराआत या आवाज की खूबसूरती नहीं सीखने आए, तजवीद के अंदर ये नहीं है। तजवीद के जो असल है ना, वो तलफुज अदा है, हरूफ को अच्छा अदा करना, और कुरान को पढ़ने के जो कवायद हैं उनका ख्याल पास रखते हुए पढ़ना, असल यही चीज है, और कुरान के अंदर हुस्न भी इसी चीज से ही पैदा होता है। तो इसके लिए जो कुर्रा कराम ना स्टैंडर्ड के, वो हैं, बावजूद इसके चाहे आपको उनकी आवाज इतनी कानों को रसीली और मीठी ना भी लगे, लेकिन तजवीद और तलफुज अदा की सीखने के लिए एक मुबतदी तालिब इल्म के लिए जो उलमा कुर्रे हैं हमारे साथ, वो यही कुर्रे कराम रिकमेंड करते हैं। और सिर्फ हमारे ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में, आप इजिप्ट चले जाएं, आप सऊदीया चले जाएं, अरब कंट्रीज में चले जाएं, इंडो पाक में कहीं चले जाएं, इन तीन कुर्रे कराम को बिलखसूस और बिलअमूम, इनके साथ और भी कुरए कराम ऐड होंगे, तो वो भी उन्हीं की दहाइयों के और बड़े किबार कुरए कराम होंगे, ना कि आजकल के ये कुरए कराम। तो सुना तो बिल्कुल जा सकता है, बिल्कुल सुनिए, लेकिन सीखने के लिए आपको, मैं समझता हूँ, उनकी तरफ रेफर करना चाहिए। जी समिया शबीर मुगल सिंह। सर, लास्ट क्लास में आपने स्वाद और ज़ौत जो होता है, ज़ौत उसको अदा करने का तरीका बताया था कि उसको हम दौत पढ़ेंगे कि ज़ौत पढ़ेंगे, ये बता दें। हाँ, मैंने तरीका उसका नहीं, मेरा ख्याल बताया होगा, ये जरूर है कि मैंने एक आया कोट की थी, वला सौफ युतीका रब्बुक फतरदा, उसको मैंने कहा था कि ज़ाद को अगर आप तब्दील कर देंगे दाल के साथ, व्हाट, दाल के साथ, तो दाल तो बिल्कुल ही और लेटर है ना, और ये और लेटर है। अब जो ज़ाद है ना, जो आपका सवाल है, हम इसको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे जब हम ये लेटर पढ़ेंगे मखारिज में, क्योंकि सारे लेटर्स अब डिस्कस होंगे ना बारी बारी, तो अभी इंशाल्लाह हम जुबान के एक नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे, उसके बाद दांत पढ़ेंगे,
दांतों के बाद पहला जो मखरज आ रहा है ना, गालिबन वो मखरज नंबर 8 है। तो इंशाल्लाह फिर उसको मैं डिस्कस करूंगा। और तो ठीक है, बारक अल्लाह फीक, अकुल कौली हादा, वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।